दोस्तों एक बार क्या होता है कि जब अपने नीसू भाई जिंदा थे तो उसी टाइम पर एक बंदे ने अपने नीसू भाई को चैलेंज करता है। कहता है कि नीसू जिस तरह तुम स्टंट करते हो ना उस तरह मैं भी स्टंट कर लेता हूँ। तभी हमारे नीसू देसवाल भाई कहते हैं कि अगर कर लेता है तो चल करके दिखा। तो जब वो लड़का स्टंट कर रहा होता है दोस्तों तो उसके साथ कुछ ऐसा हो जाता है जिसे देखकर आप भी बहुत जोर जोर से हंसोगे। चलिए हम आप लोगों को वो वीडियो क्लिप ही दिखाते हैं, लेकिन उससे देखने से पहले दोस्तों अगर आप गुरबीर के फैंस हो तो वीडियो को लाइक करना, लेकिन अगर आप नीसू देसवाल के फैंस हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों आज देखते हैं कि गुरबीर में ज्यादा ताकत है या नीसू भाई में। तो दोस्तों ये रही वीडियो क्लिप।